तो गाइस यार फाइनली आज की इस वीडियो के अंदर हमारी टाइटेनियम आर्मी फैमिली के अंदर एक और नया फैमिली मेंबर ऐड होने वाला है। 1 2 3। तो गाइस यार ये है BMW 530D। यार फाइनली अब हमारे पास है BMW। कौन कौन इंतजार कर रहा है चलने का? मैं भी। चलाए फिर बैठो। राइट गाइस चलो अभी चलाते हैं BMW। तो गाइस अंदर से देखो, ओए बेटा ये क्या है? कप होल्डर गाइस, ये कप होल्डर है कॉफी पीने के लिए। और ये देखो गाइस इसके अंदर बहुत सारे फंक्शन। ये देखो यहाँ से ये खुल जाता है और ये देखो पूरा फंक्शन। इंटीरियर देखो कितना शानदार, और साथ ही साथ सीट पूरी इलेक्ट्रॉनिक है। देख मोटे देख, इधर बटन है, ऐसे दबाना है। मेरे भी है। ये देख, और यहाँ पे देखो सनरूफ भी है गाइस इसके अंदर। ये देखो सनरूफ भी है। खोलते हैं ना इसको। वाह यार ठंडी हवा। गाइस गाड़ी स्टार्ट करते हैं। और गाइस ये ऑटोमेटिक है। आप देख सकते हैं कि इसके अंदर गियर लगाना हो तो ड्राइव और रिवर्स। तो ये हो गई अभी ड्राइव मोड के अंदर। ये छोड़ दिया हमने हैंड ब्रेक। सीट बेल्ट। मोटे इसका एक्सेलरेशन टेस्ट करें? हाँ करो। 1 2 3। भाई 100 पहुंच गई भाई। ये तो 5 सेकंड स्पोर्ट मोड पे गए। ये नहीं पता कौन से मोड में ऑटोमेटिक है, लेकिन जैसे एक्सेलरेट किया ना भाई, शू रॉकेट। ये देखना खतरनाक है। ऑटोमेटिक है तो गियर अपने आप ही चेंज हो जाते। देखना थोड़ा सेफ रोड आ जाए फिर देखना। अब देखना 1 2 पकड़। वो कैमरामैन पीछे रह गया। उसका आता पता ही नहीं, दिख ही नहीं रहे वो। अबे यार कीचड़ है, बता निकालू नहीं निकालू? निकाल दे, धीरे से निकालना, धीरे निकालू। हाँ ज्यादा ही कीचड़ है यार। मोटे यार गाड़ी तो बढ़िया, लेकिन रोड इसके लायक नहीं है। मतलब इतनी प्यारी गाड़ी यार, थोड़ा धच के आते हैं ना, अजीब सा लगता है यार। ये देख अभी देख, थोड़ा सा दिल दुखता है यार, है ना? दिल दुखता है भाई ये यार थोड़ा सा, क्योंकि गाड़ी कीचड़ में हो जाएगी। तो अभी देख कीचड़ लग रहा है थोड़ा, मतलब साफ सुथरे रखते हो, थोड़ा दिल दुखता है यार। खैर कोई बात नहीं, यहाँ से आगे बढ़िया रोड है। रोड अच्छी हो तो मक्खन की तरह चलती है भाई। ये देख सिंपल रोड में भाई, तो अभी जो चलाइए थोड़ी देर बाद के अंदर, फिर देखिए कितना मजा आता है। क्या बात। ये देख, ओ अरे इसकी जो कटिंग है ना इतनी शानदार है भाई। ये देख मोड़ के अंदर कब कट जाती है पता ही नहीं पड़ता है। अंदर डाल दे, अंदर डाल दे। हाँ इधर, हाँ अंदर। अरे तेरा दिमाग खराब है क्या? अरे डाल दे। अरे इधर खेतों में। अरे भाई डालनी पड़ेगी अंदर। अबे इसके लायक नहीं हो, खेत देख ऊबड़ खाबड़ है। अरे कुछ नहीं, डाल दे तो। चलेगी। डालना या नहीं डालना? इसके लिए तो फिर टाइटेनियम मोड ऑन करना पड़ेगा। तो करना पड़ेगा तो पड़ेगा भाई। ऑलराइट गाइस, तो चलो फिर टाइटेनियम मोड ऑन। सीट बेल्ट लगा लेना भाई लोगों। अब देख ला, अब सामने देख ले, तो उधर देख ले कैसा है। अभी चलेगी BMW अपने लेवल पे। गड्ढा आगे। भाई
चले और चले। हाँ मिट्टी आ गई। बारे वाह यार, BMW पूरी मिट्टी अंदर तक आ गई थी। मोटे चलाएगा? हाँ भाई चला, जा तुझे फुल छूट है। गाइस बचपन में जो है इसका दिल टूट गया था, इसके बाद में इसको किसी भी चीजों से प्यार हुआ ही नहीं, कार हो चाहे कुछ भी हो। ओहो पत्थर है वहाँ पे, तेरी तो मैं पत्थर है रे। ओ भाई ओ भाई सीधा, ओ भाई सीधा है बिल्कुल। आए मोटे सीधा है, सीधा है। अबे कान में मिट्टी घुस गई, ऐसे कौन ड्रिफ्ट करता है? बेचारी नई गाड़ी सर्विस कराई थी, क्या हाल कर दिया तूने। भाई चलाने में मजा आ रहा है भाई कसम से, मगर गाड़ी चलाने के लिए ली है अपने गाड़ी। इसको प्यार हुआ ही नहीं किसी से, इस वजह से इसको किसी चीज से प्यार होता ही नहीं है। अब क्या करें, गलती दिल तोड़ने वालों की थी। अरे फिर से नहीं, ओए सीधा, ओए नहीं। मैं उतर रहा हूँ, मैं ठीक है ना, मैं उतर रहा हूँ। अबे लॉक क्यों नहीं खुल रहा? इसने गाड़ी कहाँ डाली है? देखो गाड़ी कहाँ डाली है इसने, ये देखो BMW थी, ये देखो। अब निकालेगा कैसे इसको? हाँ जान दे सीधी, जान दे, हाँ जान दे सीधी, तेज ओ ये मोटा पागल हो गया गाइस, मैं इसको Heavy, give me space. Time's ready, let me blaze. Spend money, what a waste. Time's money pays. You ain't ready for the eighth. She ain't ready for the eighth. Mad as savage in me back and I'm back and it happening, ready to blow. I remember doing these with Deji from the street, they left me on my own. Monkey asking me about how I got the P, I told her leave him mama grow. Then they're ringing off my phone. Then they're ringing off my phone. Times change, but mine's made up. I ain't got line patience, tried then, don't like babies. Come close, but I swear that. Went ghost with a hair pack, never boast loud, get your bird whacked in my condo where I birth tracks with a gang. Catch that for the gram, snap that for the man. These dudes do the most, no money in the hand. I ain't never had to feel away, rhyme steady and they feel the way. Occupation make it either way, never worry cause I can. गई मेरी BMW गई। अबे रेटर फूट गया इसका, धुआं निकाल दिया, धुआं तूने इसका बेवकूफ। और ये क्या, निकल जा यहाँ से, मेरी नजरों से दूर हो जा, बिल्कुल भाग जा यहाँ से। निकल गया इसका। अरे रुक जा, रेटर निकल गया, रुक जा। गाइस गाड़ी के खून आ चुके हैं। ओह नो, इमरजेंसी है, जल्दी गाड़ी लेके जा, इमरजेंसी है। वो और खून निकल रहा है इसके। चढ़ गई भाई गाड़ी। गाइस
मुझे इसका ड्यूरेबिलिटी टेस्ट भी करना था यार, लेकिन अब मैं क्या करूँ, ड्यूरेबिलिटी टेस्ट कैसे करूँ। मैं दिखाना चाह रहा था कि यार BMW की जो गाड़ी है वो कितनी पावरफुल है, कितनी मजबूत है। गाइस इसको मार डालूंगा आज। देख देख यार, इतनी खतरनाक हो गया। ड्यूरेबिलिटी टेस्ट, हाँ गेट मजबूत है गाइस, ये वाला देखते हैं कि ये मजबूत है या फिर नहीं। ये एक बार और गेट ओके गाइस। डिग्गी देखते हैं कि गाड़ी की डिग्गी कितनी मजबूत है। गाइस डिग्गी मजबूत है। तो कितनी बार चेक करेगा गाइस मुझसे नहीं हो रहा। तुम भी आओ, ड्यूरेबिलिटी टेस्ट करो। अरे हम लोग कर इसको। गाइस आप देख सकते हैं कि इतनी जोर की चोट पड़ने पे इसमें हल्का सा कुछ हुआ है। कांच देखते हैं गाइस। नहीं भाई, एक नंबर है कांच। गाइस कम ऑन, ये देखो गाइस, कांच बहुत ज्यादा ड्यूरेबल है। देखना अभी, देखना आपका देखना। गेट भी काम कर रहा है। 1 2 3 बहुत मजबूत है गाइस। बोनट। ये है गाइस बिल्ड क्वालिटी BMW की। हमारा भी बहुत पावर है। गाइस इसके बाद में हम जो है गाड़ी को है ना पानी में भी चला के देखेंगे, तो देखेंगे कि पानी के अंदर ये गाड़ी चल पाती है या फिर नहीं। हालांकि गाड़ी के खून निकल रहा है, लेकिन मैं क्या करें यार, ये मोटे ने टाइटेनियम जगा दिया अंदर से। मैं चलाने के लिए लाया था, लेकिन अभी इसका टेस्ट हो रहा है। अरे गेट मजबूत है क्या? बहुत मजबूत है। मैं नहीं खेल रहा यार, मैं जा रहा हूँ, पानी में लेके जा रहा हूँ गाड़ी। गाइस जो है इस गाड़ी के चारों टायर काम करते हैं, तो मे भी हो सकता है कि चारों टायर 4x4 की तरीके से ये काम करे, तो पानी के अंदर में भी ये बाहर निकल जाएगी। तो वो भी अपने को चेक करना है, और तो पानी के अंदर लेके चलते हैं सीधा ही, और उसके बाद देखते हैं पानी के अंदर ये निकल पाती है या फिर नहीं। चलो BMW है, ये इसकी स्टीयरिंग है, ये इसका कंसोल है। और अरे यार ये चेक करना यार, ये क्या है, ये कितना ड्यूरेबल है, ये देखना इसको कैसा है ये ना। हाँ ये कितना ड्यूरेबल है। एसी वेंट कैसे है? एसी वेंट ये खराब तो नहीं हो जाते कहीं? चेक करने इसको। यार गरम आने लग गए हुआ। गरम आ रही है हवा। हाँ यार गाइस बटन चेक करते हैं। अरे इसका खून निकल गया। बटन देखते हैं बटन कितने ड्यूरेबल है। अरे ये खुल गया। बहुत मजबूत है। अरे बहुत मजबूत है गाइस, इसके बटन बहुत मजबूत है। वाइपर चालू नहीं हो रहे। ओ वाइपर ऐसा, ओ वाइपर तो अपन ने दिखाया नहीं दिए, देखो कैसे चलता है। इसके वाइपर उल्टे है देखो। ओ तो गाइस वाइपर बड़े गजब है इसके, और बहुत ही शानदार है। और गेट तो ये डेफिनेटली बहुत मजबूत है गाइस। गेट तो कुछ भी नहीं कह सकते हैं। ये देखना गेट कितने मजबूत है ना, बहुत मजबूत गेट है गाइस। आप चाहे कितना ही गर्लफ्रेंड से लड़ाई हो गई हो, किससे भी कुछ भी करो, गेट को कुछ नहीं होने वाला। ये देखो गेट को कुछ भी नहीं हो रहा गाइस। बहुत मजबूत गेट है गाइस इसके। ये है BMW की स्लीप पावर गाइस। और स्क्रैचेस देखते हैं कि स्क्रैच टेस्ट करते हैं उधर बमूल के अंदर लेके जाते हुए। बिल्कुल भी नहीं आते, बहुत अच्छी पेंट कोटिंग है। चलो कीचड़ आ गया, कीचड़। गाड़ी गंदी हो जाएगी, अभी सर्विस करके लेके आए। हाँ अभी सर्विस कराइए गाड़ी की गाइस। और एसी चलना, एसी चल गई।
और आगे आगे चल गई चल गई, उधर भी चल गई। मैंने एक चीज का टेस्ट तो किया ही नहीं इसका। साले शीशा फोड़ दिया तूने, देख। अरे तो ये ड्यूरेबल नहीं था, मैं क्या करूं? इसमें ये कुछ लगा हुआ है, देख यार। नहीं एक बार बता, तू बता ये ड्यूरेबल नहीं है, देख नहीं इसकी भाई। क्या हो गया? हाँ? बिल्कुल ये नहीं durable है भाई। नहीं, क्वालिटी खतरनाक है भाई इसकी। अरे तो मैं एक चीज तो दिखाना भूल ही गया गाइस, इसके अंदर आप जो अपनी शक्ल देख सकते हैं, मिरर। मिरर। हेलो बच्चों, हेलो। कैसे हो सब? बढ़िया। लव यू किड्स। बच्चे मेरी जान है भाई। हाँ बस ठीक है। चलने में तो अभी भी मजा है, चलाने में तो है ना, कि आवाज का ही। हाँ गाइस गाड़ी ने यहाँ पे थोड़ा सा रूट गई है, रानी यहाँ पे आके बंद हो गई है। चिंता मत करो, अभी स्टार्ट हो जाएगा। क्या हो गया? आई का सिस्टम आ गया, इसमें आया आ रहा है, इसमें पता नहीं क्या हो गया। गाड़ी गर्म हो गई है क्योंकि इसका खून निकल गया था। इशू आ गया है, बोनट खोलते हैं। हाँ भाई, बोनट कहाँ से खुलेगा? क्या आगे से? अरे कहाँ से? वाह यार, स्क्रैच भी नहीं है इसमें तो। स्क्रैच नहीं आया ना? मैंने कहा था ना पेंट बहुत अच्छा है इसका। ये रहा। ये कांच किसने तोड़ा? ये कांच किसने तोड़ा? पहले मेरे को ये बताइए, कांच किसने तोड़ा? ये किसने तोड़ा ये कांच? गाइस अभी वीडियो देख लेना किसने तोड़ा जो। ले गाड़ी को पानी पिला थोड़ा सा यार, गाड़ी को ठंडी कर, गाड़ी को ठंडी कर थोड़ी सी, इस पे पानी डाल। अबे इसको ठंडी करना। इंसान तो ठंडा हो गया। हेल्प आ गई गाइस। अभी स्टार्ट करके देखते हैं, करिए स्टार्ट। पकड़ो पकड़ो इसको पकड़ो। हमारी हेल्प की जा रही है हमारे सब्सक्राइबर्स के द्वारा। थैंक यू सो मच भाई, आप हमारी इतनी हेल्प कर रहे हैं ऐसी मुश्किल घड़ी के अंदर। आपको क्या लगता है गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी? हो जाएगी। भाई का कहना है कि गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी, पूरा कॉन्फिडेंस है। भैया गाड़ी के लिए क्या कहना चाहेंगे आप? स्टार्ट हो जाएगी। आप स्टार्ट हो जाएगी। ओ मोटे ने कहा धुआं दे। ओ ये क्या हो रहा है? ठीक है, चेक करो कि मजबूत है या नहीं है, जोर से। हाँ मजबूत है। चलो गाइस ये हम फिर से निकल पड़े जर्नी के लिए, और जो है कि अब हम जा रहे पानी के पास में, देखते हैं कि पानी के अंदर क्या होगा। ये मजबूत नहीं है, ये दिस इज नॉट इनफ एंड ड्यूरेबल। बाकी सब मजबूत है गाइस, और गाड़ी चल रही है। और ये गेट जो है, अरे अबे कोई नहीं, क्या किया? अबे ये क्या था? ये जादू। ये क्या हो गया इसको? हो गई मजबूत है गाइस। लाइट की टेस्टिंग नहीं की थी गाइस। सनरूफ का अलग ही मजा है गाड़ी के अंदर। हेलो भैया। ओए चोर, वापस रख, चोरी मत कर। सॉरी भैया, ये बैंगन है। बैंगन नहीं है वो। चलें गाइस। विक्रम जो है थोड़ा सा, अबे उधर कहाँ लेके जा रहा है यार? अरे गंदी हो जाएगी गाड़ी। हाँ गंदी हो जाएगी गाड़ी गाइस, वहाँ पे कीचड़ था। ये गोविंद मान ही नहीं रहा है भाई। मैं बैठ रहा हूँ, अब गाड़ी के अंदर से बहुत अलग अलग सी आवाजें आ रही है। और इसको क्या है, ये क्या कब से यार तू? बहुत मजबूत गेट है यार, बहुत मजबूत गेट है, बहुत मजबूत गाड़ी है भाई, बहुत मजबूत गाड़ी है गाइस। ये देखते हैं लाइट कितनी मजबूत है, छत कितनी मजबूत है। बचाओ बचाओ, बचा, इसको पागल हो गया ये, बचा। अबे पागल हो गया, बचा ले, बचाओ बचाओ, आए बचाओ। चल नहीं रही है, धक्का लगाओ, धक्का। गाइस ज्यादा धक्का लग गया, देखा मेरी पावर गाड़ी। ओ गाइस आप देख सकते हैं BMW की इतनी शानदार टेक्नोलॉजी है कि चारों टायर बंद है, एक टायर घूम रहा है। गाइस गाड़ी धुआं हो गई, धुआं पानी के अंदर लेके चलेंगे। गाड़ी गर्म हो गई गाइस, ठंडा करना पड़ेगा गाड़ी को। गाइस गाड़ी को पानी पिला रहे हैं।
गाइस विक्रम ने अभी अभी 5,000 करोड़ का नया चश्मा खरीदा है। आप देख स्टाइल सकते है हैं। भाई, आप स्टाइल है अपनी। कमेंट करके बताओ कि विक्रम भाई का यानी मोटे का चश्मा कैसा लगा आपको। गाइस इसकी टेस्टिंग करते हैं, इसको मारते हैं, देखते हैं इसको दर्द होता है या फिर नहीं होता है। सॉरी गलत टेस्टिंग कर ली भाई। गाइस ये लेदर का है, बहुत ही ज्यादा मजबूत है। देखो ऐसे खुल जाता है। ये कैसे खुलता है मोटा भाई? ये ऐसे खुल जाता है गाइस। मजबूत है गाइस, मजबूत है। गोविंद देखना कितना मजबूत है। बहुत इतना मजबूत है क्या? ये बदतमीजी है यार, ये बिल्कुल तमीज नहीं है मोटे को यार। रास्ता इधर से था। अब क्या करोगे? हम नहीं दे रहे धक्का वक्का। हेल्प गाइस, हमारी टीम हमारे साथ है, रेस्क्यू टीम। ये स्पेशली ट्रेंड है ऐसी किसी सिचुएशन से निपटने के लिए। दे आर प्रोफेशनल्स। डू नॉट ट्राई एट योर होम, एनीवेयर, स्कूल, इन गार्डन। यू कैन ट्राई इन स्पेस। ये गाड़ी स्टार्ट हो गई। चलो चलो गाड़ी बहुत ज्यादा गर्म हो गई है और अब ये जाएगी पानी के अंदर। ये रहा। अब देखते हैं कि ये जो 4x4 वाली ऑल व्हील ड्राइव है ये इस पानी के अंदर जा पाती है या फिर नहीं। मोटे बैठ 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 जा, गाड़ी में बैठ जा। पानी के अंदर जाने का वक्त आ गया है, चला दे। तो गाइस हम रेडी हो चुके हैं पानी के अंदर ले जाने के लिए अपनी गाड़ी को। पहले हम रनिंग बनाने के लिए थोड़ा आगे लेके जा रहे हैं गाड़ी को। मोटे आराम से, आराम से मोटे, आराम से मोटे, आराम से। 1 2 3 कम ऑन। चलो लेकिन बंद हो गई है गाड़ी, और हीट होगी जब पानी डालते हैं। ठंडी कर रहे हैं गाड़ी को, ठंडी। पानी नहीं आया अंदर यार। हैं? पानी नहीं आया, लेवल तक आया पानी। पानी अंदर नहीं आया था क्या? नहीं नहीं, यहाँ तक ही। अरे जा पानी अंदर लाते हैं। अरे यार गाइस आप देख सकते हैं कि BMW पानी के अंदर इतनी गहराई में चली गई है और बंद हो गई है। एक बार स्टार्ट करके ट्राई करना। लाइट नहीं आ रही। तो गाइस आप देख सकते हैं कि BMW जो है पानी के अंदर बंद हो चुकी है। रेटर तक पानी आ गया। ये देखो गाइस, ये देखो। तो गाइस देखा आपने यार, ये जो BMW गाड़ी है इसकी बिल्ड क्वालिटी कितनी अच्छी है। हमने इसका इतना खतरनाक ड्यूरेबल टैग लाइक आते तो ऊपर से फेंक देंगे इसको। अबे क्या बात कर रहा है? हाँ चले आजा। अरे फेंकेंगे पक्का। 2 लाइक Mad as savage in me back and I'm back in it happening, ready to blow. I remember doing deeds with Deji from the street, they left me on my own. Mom kept asking me about how I got the P, I told her leave it mum and grow. Then they're ringing off my phone, then they're ringing off my phone.